Assalamu alaikum, dear students. Today we are going to discuss some numerical problems on the pore subluxation. As you know that we have completed the frictional concepts of frictional pores. Now we are here to do some numerical problems on the force of friction. So we have a problem on the board. A body of mass 3 kg is on the surface of coefficient of friction 0.2. A force of 20 newton acts upon on the body at an angle of 37 degree with the horizontal. Find the normal reaction, acceleration and force of friction. हमारे पास एक बॉडी है, इस बॉडी का मास है 3 kg. इट इज लाइंग ऑन द फ्रिक्शनल सरफेस. द कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन ऑफ फ्रिक्शनल सरफेस इज 0.2 एंड द फोर्स एक्टेड अपॉन द बॉडी इज 20 न्यूटन एट एन एंगल ऑफ 37 डिग्री. सो वी हैव टू कैलकुलेट द एक्सेलरेशन, नॉर्मल रिएक्शन एंड फोर्स ऑफ फ्रिक्शन. सो now here we know, first of all we will form the free body diagram. The various forces act on the block of mass 3 kg. First is weight mg, vertically downward direction, and normal reaction upward, and here it is the force of friction in this direction. And this is the applied force. इस applied force के दो components होंगे. एक ये component जाएगा, ये component है m g cos of ये है 20 newton. ये force है, तो ये 20 cos 37, it's at an angle of 37. और इसका ये force लगेगा 20 sin 37. तो इससे पहले अगर आप ने वीडियोस देखे होंगे सभी, तो उसमें मैंने कहा था कि हर टाइम एम जी नॉर्मल रिएक्शन यू आर और एम जी हर टाइम बराबर नहीं होते. क्योंकि मैंने आपको कहा कि बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होंगे आगे जो हमें डिस्कस कर, जिनमें नॉर्मल रिएक्शन चेंज होता है. हर टाइम पर नॉर्मल रिएक्शन और एम जी बराबर नहीं होते. तो आज ऐसा इसी टाइप का क्वेश्चन है. देखो यहाँ पर जो अप्लाइड फोर्स है, इसके दो हिस्से हो जाते हैं. एक हिस्सा जो 20 sin 37 ये r से मिल जाता है, और ये दोनों r प्लस 20 sin 37 ये दोनों बैलेंस करते हैं वेट mg. तो यहां पर सबसे पहले हमें नॉर्मल रिएक्शन देखना है. तो नॉर्मल रिएक्शन यू नो हियर r प्लस 20, सो अकॉर्डिंग टू दिस फॉर्मूला वी हैव हियर, वी हैव r प्लस 20 sin of 37, और प्लस 20 sin of 37 दैट इज इक्वल टू, दैट मस्ट बी इक्वल टू एम जी, बिकॉज ये 20 sin 37 और दोनों मिला के एम जी को बैलेंस करते. ठीक है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में फोर्स एम जी लग रहा है और अपवर्ड डायरेक्शन में आर प्लस 20 sin 37 लग रहा है. तो आर प्लस 20 sin 37 मिला के एम जी को बैलेंस करते हैं. तो क्योंकि ना तो बॉडी ऊपर जाती है ना नीचे जाती है, तो इस तरह r प्लस 20 sin 37. और यहां पर sin 37 का जो 37 डिग्री का जो राइट ट्रायंगल होता है, 37 डिग्री राइट ट्रायंगल में ये होता है 3 और ये होता है 4, बेस होता है 4 और हाइपोटेन्यूस होता है 5. तो इसका मतलब है r, so we have r plus, we have to find the normal reaction, r plus 20 sin 37. sin 37 हो गया sin, 20 sin 37 हो गया sin, हो गया perpendicular divided by hypotenuse into 3 divided by 5 is equal to m, हो गया 3 mg, हो गया m, हो गया 3g. let's take g 10. So r is equal to 5 ones are 5, 4s are 20. So 4 threes are 12. R plus 12 is equal to 3 tens are 30. So r is equal to 30 plus 12. So r is equal to 42 newton. This is the value of normal reaction.
So the value of normal reaction comes out to be 42 Newton. So now what we had to calculate, we had to calculate the force of friction. Humne normal reaction, so force of friction, you know, F is equal to mu into mg. So F is mu into normal reaction, mu r. F is equal to mu into r, normal reaction. So force of friction will be mu is 0.2 into 42. So 0.2 into 42 ho gaya. So F will be equal to, force of friction will be equal to 2 2s are 4, 2 4s are 8, 8.4 Newton. This is the force of friction. So force of friction is 8.4 Newton. So this is the force of friction. Ye force of friction hai. Force of friction is equal to 8.4 Newton. ये फोर्स बैकवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है. और अब ये जो नॉर्मल रिएक्शन है, ये फोर्स ऑफ फ्रिक्शन, हमें अप्लाइड फोर्स, तो व्हाट इज द अप्लाइड फोर्स जो आगे लग रहा है 20 cos. सो द फोर्स इन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन, दैट्स एफ अप्लाइड, ए अप्लाइड टू 20 न्यूटन है, इस 20 न्यूटन का एक हिस्सा तो नॉर्मल रिएक्शन के साथ जो आगे लग रहा है वो है 20 cos 37, दैट विल बी इक्वल टू 20 cos 37, that will be equal to F applied will be equal to 20 cos 37 ka value, that's cos is 4 divided by 5, that's 4 divided by 5, 5 4s are, that's F applied, F applied will be equal to 16 Newton. So 16 Newton aage is direction mein lag raha hai. Ab is direction mein 16 Newton lag raha hai, backward direction mein 8.4 Newton lag raha hai. तो नाउ टोटल फोर्स ऑफ फ्रिक्शन, तो यहां पर हमने दो चीज यहां पर देखे. एक तो हमने देखा एक फोर्स ऑफ नॉर्मल रिएक्शन आ गया, हमें नॉर्मल रिएक्शन 42 न्यूटन आ गया. दूसरा आ गया फोर्स ऑफ फ्रिक्शन, हमें आ गया 8.4 न्यूटन. अब अप्लाइड फोर्स एफ आ गया हमें 16 न्यूटन. Now what we have to find? We have to find the acceleration. So you know acceleration A is equal to, yani force, net force, F net is equal to, applied force is 16 Newton minus, that is jo force, frictional force 8.4 Newton divided 8.4 Newton. So M into A is equal to 8.4, that will be equal to 7.6 4 और 6 हो गए 10 8 और 7 हो गए 15 और 16. इस तरह एक्सेलरेशन ये आ गया. दैट मींस हमने नॉर्मल रिएक्शन निकाला, अप्लाइड फोर्स निकाला, इसके बाद नेट फोर्स निकाला. नेट फोर्स इज इक्वल मास इनटू एक्सेलरेशन, और एक्सेलरेशन, दिस इज एक्सेलरेशन, दिस इज नॉर्मल रिएक्शन, एंड दिस इज द फोर्स ऑफ फ्रिक्शन. दिस वाज द क्वेश्चन ऑन दिस. एंड इसी तरह दूसरा क्वेश्चन भी हम यहां पर कर सकते हैं. The coefficient of friction between, question है, the coefficient of friction between, the coefficient of friction between box and the train floor, box and the floor of train is 0.2. The maximum acceleration of the train
द मैक्सिमम एक्सेलरेशन ऑफ द ट्रेन, द मैक्सिमम एक्सेलरेशन ऑफ द ट्रेन टिल द बॉक्स रिमेन स्टेशनरी, टिल द बॉक्स remains stationary, till the box remains stationary. So hamare paas there is a box which is lying at the surface of train. For example, let's suppose this is the surface of train. Yahan par ek box laga hua hai aur coefficient of friction is 0.2. yahan par box ka to weight nahi diya hua hai, lekin ye jo train hai, the we have to find the maximum acceleration. देखो अगर ये ट्रेन आगे चल रही है with some acceleration a, यानी इस पर फोर्स आगे की जानिब F is equal to m into a लग रहा है, तो वही फोर्स लगेगा बॉक्स को पीछे की ओर, क्योंकि ये आगे चलेगा, ये वाली सरफेस जो नीचे है ये आगे चलती है और यहाँ इस पर पीछे लगेगा that force will, this is applied force. तो अब ये बॉक्स तब तक, लेकिन इस बॉक्स की फ्रिक्शन और ये सरफेस, ये इनको मिला के चलती, क्योंकि बॉक्स की टेंडेंसी है वो पीछे चला जाए. अगर एक सरफेस पर एक स्टेशनरी ऑब्जेक्ट हमने एक्सेलरेट किया आगे की ओर, तो वो ऑब्जेक्ट पीछे की ओर जा रहा है. तो इसी तरह अगर ये ट्रेन आगे की ओर चल रही तो पीछे की ओर इस पर लग रहा है फोर्स, लेकिन जो यहां पर फ्रिक्शन, अब बॉक्स पीछे जाना चाहता है तो यहां पर लगेगी बॉक्स पर फ्रिक्शन जो इसको आगे की ओर, ये फोर्स ऑफ फ्रिक्शन यहां लगेगा. जब तक ये फोर्स ऑफ फ्रिक्शन इस अप्लाइड फोर्स को बैलेंस करता है, तब तक तो ये रहेगा, ये बॉक्स इसी ट्रेन के सरफेस के साथ चिपक के रहेगा, और जो ही ये फोर्स इस फोर्स ऑफ फ्रिक्शन से ज्यादा होगा तो बॉक्स पीछे जाएगा. तो इसका मतलब है फोर्स ऑफ फ्रिक्शन शुड बी इक्वल टू, यानी जो अप्लाइड फोर्स एफ, इट शुड बी इक्वल टू, this applied force should be equal to, it should be equal to force of friction. जब तक ये force of friction के बराबर है, तब तक तो box चलेगा इसी के साथ. But that force of friction, you know, that force of friction is equal to less or equal to, force of friction is less or equal to limiting force of friction, maximum होता है, that's mu into r. It means F applied, yani mass into acceleration, अब हम यही लिखेंगे, is less or equal to mu into R is m into g. So यहाँ m is the box mass और mass cancel होगा, so acceleration should be less or equal to, that's mu is 0.2 and g, let's take it 10, so acceleration should be less or equal to 2 meter per second square. It means that या तो acceleration less होनी चाहिए 2 meter per second से, या तो इससे कम होनी चाहिए. तो maximum acceleration जो a maximum है, maximum acceleration should be 2 meter per second square. This is the acceleration with which the train can move forward so that it will make the box to stationary. So the box lying at the surface of ट्रेन विल रिमेन स्टेशनरी. सो ये हमने कैसे किया, सो जो जब ट्रेन आगे चलती है, पीछे इस बॉक्स पर एक फोर्स लग रहा है जो उसको पीछे जलाना चाहता है, अब फ्रिक्शनल फोर्स आगे की ओर लगा, क्योंकि बॉक्स फ्रिक्शनल फोर्स इट अपोज द टेंडेंसी ऑफ मोशन, ये टेंडेंसी सो आगे की ओर, जब तक ये फोर्स और ये फोर्स बैलेंस करते हैं तब तक तो ये बॉक्स स्टेशनरी रहेगा. तो दिस इज मैक्सिमम एक्सेलरेशन विद विच द ट्रेन कैन मूव फॉरवर्ड, सबसे ज्यादा एक्सेलरेशन जिससे ट्रेन फॉरवर्ड जाएगी ताकि ये बॉक्स इसके साथ ही रहेगा, दैट्स 2 meter per second. जो ही इस 2 meter per second कैसे ज्यादा एक्सेलरेशन होगी, तब ये बॉक्स क्या है, बॉक्स को क्या होगा, ये पीछे चला जाएगा. दैट्स, दिस वाज अबाउट दिस क्वेश्चन. इसी तरह हम इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस कर सकते हैं, तो वी विल डिस्कस देम एंड वी विल डिस्कस अनदर क्वेश्चन. So we have a third question here.
a box of mass 1 kg, a box of mass 1 kg lies on the horizontal surface in a track. Coefficient of friction between block and horizontal surface is 0.6. If the acceleration of truck is 5 m/s², find the frictional force. So we have a box of 1 kg. It is lying at the surface of truck. ऐसा ही क्वेश्चन है, ये ट्रक की सरफेस है. सो ट्रक की सरफेस और बॉक्स का जो वेट है दैट्स 1 kg, इसमें जो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है दैट 0.5, दैट 0.6. और यहां पर द कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन हॉरिजॉन्टल सरफेस जीरो, इफ द एक्सेलरेशन ऑफ ट्रक इज 5 m. अब ये जो एक्सेलरेशन ऑफ ट्रक है दैट 5 m/s², बिल्कुल इसी तरह क्वेश्चन है. व्हाट इज द फ्रिक्शनल फोर्स ऑन द ब्लॉक, हमें इसका फ्रिक्शनल फोर्स निकालना है. बड़ा इजी क्वेश्चन है. देखो ट्रैक चल रही है विद फोर्स ऑफ विद एक्स 5 m/s और ये सरफेस ऑफ ट्रैक है, ये 1 kg है. अब इस पर एक फोर्स लगेगा जी, 1g, दैट्स 1 × g, और यहां लगेगी नॉर्मल रिएक्शन. सो द फोर्स ऑफ फ्रिक्शन विल बी, सो एफ विल बी फोर्स ऑफ लिमिटिंग फ्रिक्शन, दैट विल बी 0, that is mu into r. So force of limiting friction will be mu is 0.6 into r is 10. So force of limiting friction is 6 newton. So it is 6 newton. This is the limiting force of friction. But the body is applied force on the body is applied force. We know force on the body F is equal to m into a. जो इसकी ओर पीछे लग रहा है इसको, अब ये लिमिटिंग फोर्स यहाँ इस डायरेक्शन में लग रहा है, दिस इज द लिमिटिंग फोर्स ऑफ फ्रिक्शन. सो व्हाट इज द जो इस पर पीछे की ओर लग रहा है अप्लाइड फोर्स, जो इसको पीछे लेना, दैट्स m into a, दैट्स f इज इक्वल टू m, मास ऑफ बॉक्स इज 1 into a इज 5, दैट्स f इज इक्वल टू 5 newton. अब यहाँ पर देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, जब हमने लिमिटिंग फोर्स ऑफ फ्रिक्शन निकाला, लिमिटिंग फोर्स दैट कम्स आउट टू बी 6 newton, और यहाँ पर हमने फोर्स ऑफ फ्रिक्शन अप्लाइड फोर्स जो इस पर पड़ रहा है यहाँ पर पड़ रहा है 5 newton, और यहाँ लिमिटिंग फोर्स ऑफ फ्रिक्शन लग रहा है 6 newton. लेकिन हमें क्वेश्चन में दिया गया व्हाट इज द फोर्स ऑफ फ्रिक्शन. नाउ यू नो दैट लिमिटिंग दिस फोर्स ऑफ फ्रिक्शन डज नॉट क्रॉसेस द लिमिटिंग फोर्स ऑफ फ्रिक्शन. So the total force of friction, जो box पर, you know, frictional force is self adjusting force, जो इस पर force लगेगा, that F force of friction will be only 5 newton, because force of friction जो applied force does not cross the limiting force of friction. So जब तक न applied force limiting force of friction को cross करेगा, तब तक जो force of friction लग रहा है, तो applied force लग रहा है, that's equal to static friction. So इसमें लगेगा force of static friction, that is equal to 5 newton, not 6 newton, because 6 newton is maximum value of static friction. But इस पर applied force सिर्फ 5 newton है, तो 5 newton ही frictional force होगा. This was about, और इसी तरह हम इस पर block on block भी होता है, और बहुत सारी इस तरह के questions बहुत आ सकते हैं, जो complex क्वेश्चंस, ये सैंपल क्वेश्चंस थे, इस पर बहुत सारे कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस भी आ सकते हैं, तो वो हम आगे के लेक्चर में डिस्कस करेंगे. थैंक यू.